हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हो? हमारे चैनल में आपका स्वागत है। चलो चलो स्वागत कर दे सबका। आ जाओ भाई। आ गया नया जैकेट पहन के। ये दियान भी जैकेट पहन के आ गया। तो गाइस आज हम लोग जाने वाले हैं फाइनली माइक्रो लेने के लिए। हाँ तो अभी तो मुहूर्त आ गया, उसका ब्राह्मण ने बोल दिया कि मुहूर्त निकल गया है तो हम लोग जाएंगे। चलो और ब्लैक फ्राइडे है, उसका प्रॉफिट तो लेना चाहिए ना भाई। ये ठेला क्या है? हाँ इसमें बताए आप लोग, किसको बताना मत। इसमें है बिरयानी। आज हम लोगों ने बनाई दम बिरयानी। तो यहाँ पे बहुत ठंडी है गाइस, बहुत ठंडी, और सुबह में तो बहुत बर्फ गिरा। तो इसके लिए ना हम लोग बिरयानी बनाई और रिकिता को सरप्राइज देने वाले हैं। और हम लोग अभी गाड़ी में जाने वाले हैं बिरयानी लेके। तो गाड़ी में बैठ के हम लोग बिरयानी खाएंगे, दम बिरयानी, चिकन बिरयानी, हैदराबादी बिरयानी। तो चलो गाइस हम लोग अभी जाते हैं, बाद में आपको दिखाऊंगा वहां जाके। और आज तो माइक्रो लेके आएंगे ही आएंगे, है ना ध्यान? हाँ ध्यान कुछ, ये ध्यान देखो पानी लेके जा रहा है क्योंकि वो सुबह से नहाया ही नहीं है, तो पानी लेके वहां पे ही नहा लेगा, है ना ध्यान? ये पानी नहीं है, ये चाय। चाय अरे चाय पीता है भाई। ओके तो गाइस बाद में मिलते हैं, तो वहां जाके मैं आपको दिखाता हूँ। हम लोगों ने बिरयानी ले ली है और गाड़ी में अभी रख देंगे बिरयानी। और ये सरप्राइज है, हम लोग इसमें गरम गरम बिरयानी। गाड़ी में डपचर तो देखो बहुत है, ये दियान का सब डपचर है यहाँ पे, है ना? ये देखो हम लोग यहाँ पे शॉपिंग मॉल में आ गए हैं। आपको बताए जैमतेम गाड़ी की पार्किंग मिली, जैमतेम मिली भाई। हाँ और क्या बता, कैसे बता कर सकते हैं बताए हम लोग को? वहाँ पे दिखाओ जो पूरी लाल है ना लाइट, इसका मतलब है कि वहाँ पे गाड़ी है। और जहाँ पे लीला होता है ना, जैसे कि वहाँ पे लीला है देखो, है ना? तो वहाँ का मतलब वहाँ पे गाड़ी खाली है, जगह है, ये ध्यान रखना है। आप रौनी दुआओगे तो ये खास ध्यान रखना। और आज तो बहुत ठंडी है और हमारी बिरयानी रेडी है। चलो आपको बिरयानी दिखाता हूँ, चलो। भाई बड़ी भूख लगी है भाई, गरम गरम बिरयानी। आ जाओ, दियान को तो बड़ी भूख लगी है ना? देखो हमारी बिरयानी। आ जाओ पास से दिखाता हूँ। गिरी तो नहीं, चेक करते हैं ना दियान। ये प्याज, टमाटर, नींबू, कचुम्बर भी लेकर आए। और साथ में ये है रायता भी लेके आए हैं। और दियान कैसी देख रही है तो भूख लग गई। और दियान का पानी है। और हाँ मुखवास में वलियारी भी है, ये वलियारी भी लेके आए मुखवास में खाने के लिए, है ना? अच्छा और हाँ गाइज मैं अभी बिरयानी का आपको दर्शन करवाता हूँ, ठीक है ना? तो ये बिरयानी गरम गरम खाने के लिए दिया ना, जा भाई दिखाते हैं। 1 2 और 3 है, 2 थाली है। 1 2 और 3। ये देखो भाई, ये चिपक गया नीचे। ये देखो गरम गरम वड़ाल लग रही है ना? ये मुंह में पानी है रियांसी का। ये दम बिरयानी हमारी रेडी। तो अभी रिकिता आएगी तो उसको सरप्राइज देंगे और बाद में गाड़ी में बैठ के हम लोग खाएंगे, मजा करेंगे। और आज तो माइक्रो आना ही चाहिए भाई, हाँ क्योंकि मुहूर्त निकल चुका है। और क्या भाई लोग, अभी रिकिता तो आई नहीं, मगर बच्चों लोग को तो बड़ी भूख लग गई, इसलिए हम लोग खाने के लिए बैठ गए। मैं तो बड़ी भूख लगी, तो ये देखो बिरयानी खाने के लिए ना, तो बैठ गए। तो देखो बिरयानी गरम गरम, गाड़ी में बिरयानी, गरम दम बिरयानी, वो भी। हाँ बाद में देखते हैं, बाद में अंदर जाएंगे मॉल में। मैंने तो बिरयानी खा ली दबा के, दो डिश खाई, गपा गप गपा। बहुत भूख लगी थी और यहाँ पे तो बहुत ठंडी है ना, तो भाई क्या करे, बहुत भूख लगती है, इसलिए तो हम लोगों ने खा ली, दियान लोगों ने भी खा ली। अभी रिकिता लेट में आई तो मैं क्या करूँ, अभी उसको मैंने ठाटी भर दी, अभी वो खा रही है। देखो बिरयानी, ये लाइट तो पाड़ो भाई, ये तो वो क्या बोलते हैं, बिलाड़ा का रूप आएगा। आज बहुत ठंडी है, बहुत मजा आ रहा है ठंडी में गाड़ी में बैठ के गरम गरम बिरयानी। सरप्राइज कैसी लगी हमारी? बहुत अच्छी, थैंक यू। तो इतना तो भाई बाइकों के लिए कर सकते हैं ना। कल मैंने आथी थी, फिर बनाई। किया था। हाँ मैरिनेट वही भाई, क्योंकि बाल की खाल निकालती है तो बाल को भी आंच दो तू बोले। और ये बच्चे लोग बड़े धमाल कर रहे हैं। और आज तो भाई माइक्रो का मेड़ पड़ना ही चाहिए, मैं तो बोलता हूँ। हाँ आज मगर ब्राह्मण ने बोला आज तो मुहूर्त आ जाएगा। वो कौन इंडिया में वो कौन बोलता है, आगाही करता है तो बारिश की,
अंबू चाचा, अंबुजा सीमेंट ना, अम्बालाला, हाँ अम्बालाला, जो अम्बालाला नहीं अम्बालाल। अम्बालाल भाई, अम्बालाल वही भाई, अम्बालाल जो बोलता है ना वो। तो अम्बालाल को मैंने फोन किया तो अम्बालाल ने मुझे बोला भाई तेरा आज माइक्रो आ जाएगा, आज तू ले ले। तो अभी हम लोग जाएंगे और माइक्रो, और मेरा दिल भी ऐसे धक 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 कर रहा है। क्यों? हाँ ले लेंगे, माइक्रो हो जाएगा मुझे लगता है। तो मैं आज मॉल में जाके ना आप लोग को सब कुछ बताता हूँ और कैसा माइक्रो लेंगे ये वो। चलो तो अभी बाद में मिलते हैं हम लोग। मेरे रिकिता खा लेंगे। रिकिता रायता वगैरह कुछ चाहिए तो? कुछ नहीं चाहिए, चलो तो बाद में मिलते हैं। ये देखो रियाज से बिरयानी खा के अंदर बैठ गई है। इधर देखो ठंडी हो गई, और रिकिता को भी खा के ना ठंडी घुस गई। तो अभी हम लोग जाएंगे कार्टून में एंट्री, ये देखो एंट्री करने वाले हैं। हेलो गाइस, तो आप लोग देख सकते हो सकोला, यहाँ पे अभी क्रिसमस आने वाली है ना, तो सकोला का ढगला तो देखो। आई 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 आई, ये दियान ढगला देख के तो राजी राजी हो गया है ना। दियान की दानत बिगड़ रही है। एक उठा ले, चल एक ले ले। ये देखो फॉरेरसर, हम लोग को जब हम लोग छोटे थे ना तब बड़ी नवाई लगती थी, मगर यहाँ पे देखो गधेड़े गवाते हैं कितनी चॉकलेट। ये इधर तो देखो, ये देखो, ये तो जाने मांडवा यहाँ पे था, तो मांडवा पड़ा हुआ है किंडर का। ये देखो कितने की चॉकलेट है, 999 की एक है, और दूसरी लेंगे ना तो आपको 499 की पड़ेगी इस तरह से। तो अच्छा है, 15 यूरो में 2 आ जाएगी। इधर भी देखो डेकोरेशन कितना अच्छा किया होगा। देखो यहाँ पे बताए ये प्राइस का है। यहाँ पे आप कोई भी चीज लेंगे ना तो यहाँ पे ऐसे टुड़ुंग करेंगे ना तो उसकी प्राइस पता चल जाएगी। अभी इसकी प्राइस एक मिनट देखो, ये देखो 199 की ये प्राइस है। इस तरह से टुड़ुंग करना है ना रियांसी। चलो तो अभी मैं आपको, वाह ये देखो कितना फाइन डेकोरेशन किया हुआ है यहाँ पे। अरे वाह, हरण, ये वो, ये सब, ये क्या दिया? अरे वाह मिस्टर बीन्स, ये तो यूट्यूबर की है ना, तो हम भी यूट्यूबर हो गए। मिस्टर बीन हम एक हुए। हाँ मिस्टर बीस वही हुआ भाई। ये ले लेता है। हाँ ये ले लेते, ओके। और यहाँ पे देखो गाइस कितना अच्छा डेकोरेशन किया है क्रिसमस का। ये देखो छोटे छोटे बुड्ढे, छोटे छोटे बुड्ढे हो गए। ये लोग पता है हेल्दी नहीं खाते हैं ना, इसलिए ये लोग बुड्ढे हो जाते हैं छोटे में ही। हम लोग हेल्दी खाते हैं ना, इसलिए हम लोग बुड्ढे नहीं होते हैं जल्दी। जात जात के देखो। और ये सापा भी रख दिया, ये झड़वा, छोटा छोटा झड़वा। तो एक मिनट में आपको देखो वहां पे दिखाता हूँ। लाफिन बुड्ढा छोटा छोटा ऊपर चढ़े हुए, ये छुप गए सब लोग। चॉकलेट खा के ना ऊपर छुप गए। ये देखो ये ऊपर छुप गए, ये पूरे लाइन में खड़े रह गए ना। और वहां पे भी है, मैं वहां पे भी आपको दिखाता हूँ। ये देखो ग्रे कलर के ऊपर छुप गए। केम छो भाई, मजा में तबियत पानी केवी है? ये देखो कितना फाइन है किया हुआ। अभी ध्यान जो देखेगा ना तो बोलेगा भाई मेरे को भी ले दो, मेरे को भी ले दो। इसलिए यहाँ पे इस डिपार्टमेंट में मैं उसको लाता ही नहीं, नहीं तो भाई वो तो हद कर देगा। अभी हम लोग ऊपर जा रहे हैं। आप लोग को बड़ा बड़ी आपदा पड़ती है। इंडिया में तो चलो कोई बात नहीं, ऐसे वैसे करके खा लेते, मगर ये यहाँ पे ना तो बहुत ठंडी पड़ती है, इसलिए तपेला कितना बढ़ जाता है। सुबह सुबह में दूध गर्म करो बच्चे के लिए, चाय रखो तो बढ़ जाता है भाई। तो क्या करो, अभी तो इसके लिए तो माइक्रो चाहिए ही चाहिए यहाँ। ये देखो ये किसी को लेना है ना, एस्पेटर 199 का है, 200 यूरो का है, 99 में रख दिया है। क्या बात है, मगर बताने क्लियरिटी कैसी है मैं आपको दिखाता हूँ। ये हाँ ये है, ये सब निकालते हैं। मैं तो बोला एक झाड़ू पकड़ लो, निकाल लो, 1 यूरो का ले लो झाड़ू और घर में मार दो, इतना तो कचरा पड़ता नहीं है। इसका क्या काम है कि नहीं? इंडिया में हम लोग तो ऐसे करसाटा मार के ना काम चलाते थे। ओ माय गॉड, माइक्रो लेने के लिए आए और माइक्रो खत्म हो गया, मगर हमारा नसीब अच्छा है कि मिल गया। तो गाइस लास्ट में बच गए ये 2 है, ये देखो हमारे नाम से। ये देखो उसकी ओरिजिनल प्राइस ये है। अच्छा। और अभी ये रखा है। हाँ वो इसका प्राइस है 149, मगर 89 में रख दिया। क्या बात है, ये ब्लैक फ्राइडे है ना इसके लिए। ब्लैक फ्राइडे ये देखो ये रहा, गुजराती में क्या बोलते हैं? है काड़ो शुक्रवार।
ये देखिए ये ऐसा है। फाइनली हमारा माइक्रो का मेड़ पड़ चुका है। और काड़ो शुक्रवार लागी રહ્યો છે, કાળો શુક્રવાર આ જો આ કાળો શુક્રવાર માં ફાયદો પડી ગયો ભાઈ અમને તો. એમ તો કેટલાનું ઊંટું ને કેટલાનું પડ્યું. આ તો ફાવી ગયા ભાઈ, ફાવી ગયા. ચાલો હવે એ તું ભડકો ન કરતી બેન, હવે બોઠ્યું તારું. હા માવસી લે સાંગ. હા બોથ્યું એમ સાંગ ની. हाँ मावसी एम सांग, मावसी मावसी। हाँ तो गाइस अभी फाइनली हो गया, अभी हम लोग घर पे जाने वाले हैं। तो बिरयानी खा के ना नींद आ रही है भाई, तो और क्या। मगर कोई बात नहीं, आपके लिए कुछ सरप्राइज है, तो मैं आपको यहाँ पे मॉल में घुमाऊंगा और कुछ ना कुछ नया दिखाऊंगा। तो चलो, अभी हमारी शॉपिंग हो चुकी है और शॉपिंग में बताए क्या लिया, कुछ भी नहीं लिया है। एक माइक्रो लिया है क्योंकि माइक्रो ही इतना महंगा, तो अभी और क्या ले। और ये क्या लिया, 2 फ्राई पैन। रियांशी क्या लिया तुमने? रियान ये मिस्टर बीन्स वाला चॉकलेट लिया हुआ है, तेरा फेवरेट है, ओके। और वो 2 फ्राई पैन ली, इसमें से ये टिकड़ा वाला चिपका दिया हम लोग ने। और जाएंगे मिस्टर बीस्ट, आपको पता है मिस्टर बीस्ट? हाँ कौन है ये मिस्टर बीस्ट, कौन है? ये बहुत बड़ा यूट्यूबर है। यूट्यूबर है? हाँ, अच्छा, इसने चॉकलेट भी मेरे लिए चल। भेजी है। अरे वाह क्या बात, मेरे को भी थोड़ी देना है ना। तो कोई बात, हम भी यूट्यूबर और मिस्टर बीस्ट भी यूट्यूबर, तो हम लोग एक हुए। खोलते हैं। चलो खोल के खिलाओ सबको। ये हमारे घर से इतना दूर नहीं है, 10-15 मिनट का रास्ता है गाड़ी में। और नीचे ये देखो सब लोग खाने के लिए बैठे हैं, ये देखो पूरे यहाँ पे। ये नीचे रेस्टोरेंट है, यहाँ पे आइसक्रीम वगैरह बनाते हैं ना। और देखो वाहन ढोहरी बिकी, जो वाहन ढोहरी बिकी मली गई भाई, देख सकते हो आप। चलो मुझे बताओ इसमें से बिकी कहाँ है वाहन ढोने वाली। हाँ ये चली कप लेके। ये देखो यहाँ पे क्रैब बना रहे हैं, जैसे हम मसाला डोसा बनाते हैं ना, ये गोरेले का मसाला डोसा, कितना पानी वाला, मीठा होता है। हाँ ये बड़ा मीठा होता है। ये देखो किस तरह से बनाती हो ना। ये तो मैं पास जाऊंगा तो मेरे को मना कर देगी उतारने का, इसलिए मैं ना ऊपर चढ़ गया और ऊपर से उतार रहा हूँ। हाँ मगर जो फोन गिरा ना मेरा, तो उसके डोसे में गिरेगा। तो अभी हम लोग आए हैं सफरजन की स्टोर में, आप देखते हैं। सफरजन की स्टोर है, ये एप्पल की स्टोर है। नहीं ये सफरजन है ना भाई, सफरजन एप्पल एक हुआ। नहीं, तो नहीं। मैं अंदर लेके जाता हूँ और सबकी प्राइस आपको मैं दिखाता हूँ क्या है, और इंडिया की प्राइस क्या है, और यहाँ फ्रांस की प्राइस क्या है ना, पेरिस की। तो मुझे डिफरेंस आप लोग जरूर बताना, यहाँ सस्ता पड़ता है या वहाँ पे। तो मैं आपको प्राइस दिखाता हूँ। रियान क्या कर रहा है, लैपटॉप मचेड़ रहा है देखो, क्योंकि घर पे ना मैं उसको लैपटॉप मचेड़ने के लिए नहीं देता हूँ, तो यहाँ पे मचेड़ रहा हूँ। रियान क्या कर रहा है तू? ये देखो दियान को क्या कर रहा है। दियान ये कुछ मचेड़ता रहता है। रहने दे भाई, बिगाड़ देगा तो मेरे को पैसा देना पड़ेगा। छोड़ दे भाई, छोड़। ओके गाइस, तो अभी हम लोग घर पे जाने वाले हैं, बहुत थक गए हैं भाई। तो आप लोग को हमारा वीडियो कैसा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। अभी मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय। आप लोग सब नोटिफिकेशन ऑन करना, क्योंकि हमारा वीडियो कई आदमी के लिए नहीं जा रहे हैं, इसके लिए नोटिफिकेशन ऑन करके हमारा वीडियो देखना जरूर से।